हेलो फ्रेंज मैं मोनिका आपकी गार्डनर दोस्त ना आज आपको अपना जो बुद्ध हावाला है वो अरेंच करके उसका मैंने अन्भॉऌक्सिंग आपको दिखाया था और आज उसको अरेंच कर रहे हैं आज उसको arrange करके दिखाती हूँ garden में यह जो मेरे यहाँ पे top floor वाले garden में लगा हुआ है यह जो उपर sheet लगी होई है उसमें लगा रही हूँ छोटा सा यह देखिए water का भी space water plants भी लगा रही हूँ थोड़ा pond type अलका सा यह मैंने लिया है इसमें cement वाला एक गमला लिया है 12 इंची का या 16 इंची का है उसमें नीचे hole नहीं करके और इसमें यह दो तरह के तीन तरह के plants लगा रही हूँ water cabbage है और water fern लगा रही हूँ इसमें भी वीडियो बनाऊंगी मैं अभी कि इनकी care कैसे करनी है चेंज करना पड़ता है smell आती है तो किसी को घर में पसंद नहीं आता छट पे जाओ तो एक smell से आती रहती है पानी stagnant water की तो वो अच्छी नहीं लगती है और मच्छर भी होते हैं सब तो डेंगू वगेरा के कारण लोग यह मैंने temporary बनाया है अपने winter garden के लिए सिरफ और यह देखिए यह लगा दिया इसमें मैंने और यह इसमें palm भी लगा दिया मैंने ambrilla palm और इस तरह से अब यह कहगर हलकी सी धूप में बहुत तेज धूप में भी नहीं indirect bright light या अच्छी सी थोड़ी सी धूप मिल जाए मैंने इनको arrange किया है अभी फटा फट से बस इसका arrangement एक दिखाने के लिए देखिए बुद्ध जी को इसमें रखा है fountain को और इसके आगे इसमें थोड़ा पानी और भरूंगी अभी मैं क्योंकि पहली बार जो पानी भरा ना वो थोड़ा सोक लिया सीमेंट ने अब दुबारा फिर लगाऊंगी और अभी यह जो गुल्दाओदी मैंने यहां लगाए है चोटे बले अब दीरे दीरे इनका तो टाइम जाएगा थोड़े दिन बाद तो फिर दुबारा और गुल्दाओदी और लगा देंगे और यह देखिए फाउंटेन को चला के दिखाती हूँ मैं आपको यह देखिए इनको कनेक करके चलाया है गार्डन में पानी के आवाज अच्छी लगती है बस मैं ओवर वाइस ओवर कर रही हूँ क्योंकि हम काम कर रहे थे तो फिर कौन शूट करता उस टेम बोलती क्या इ और नाइट व्यू भी इसका दिखाऊंगी मैं आपको नाइट व्यू भी बहुत और मैं सोचते हूँ साइड में इसके ना कोई एक बॉर्डर टाइप भी कुछ लगा दूंगी चारो तरफ देखते हैं भी वो बन जाएगा तो और एक बार इसका आपको मैं दिखाऊंगी और फिर विंटर गार्डन ओवर्विव में तो दिखाऊंगी ही पर मैंने आप लोग को का था कि एक बार इसको लगा के गार्डन में दिखाऊंगी तो अभी इसको मैंने विंटर गार्डन में लगाया है लेकिन बाद में मैं सोच रही हूँ इसको मैं ग्राउन फ्लोर गा आके आपको दिखा रही हूं अभी हो सकता है इसमें भी और चेंज करती रहूं देखिए water plants लगे हूं है और इस तरह से water body एक water fountain garden में होता है तो पानी की आवाज थोड़ी अच्छे लगती है एक और तरह का water fountain में बनाने की सोच रहूं उस पर भी जल्दी वीडियो तो यह दो water fountains हो जाएंगे मेरे garden में और उदर यह जो drum आपको खाद बला दिख रहा है यह यह अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन अभी देखिया आगे की तरफ भी दोचा गमले और रखने है मुझे अभी मैंने roughly आपको बना की इसको अरेंज करके दिखाया है कि मैं इस इसको इस जगा रेंज करूंगी और आगे भी थोड़ी finishing दूंगी अभी और गमलों की अच्छी तरह से लगाके और इसको connect करना पड़ता है इसमें दो चाहिए होते हैं sockets एक में तो light का लगता है और एक में पानी का लगता है इसमें डालने का और पानी कैसे भरना है यह म और नीचे बना हुआ फूल का वहाँ पर पानी भर देते हैं तो इसमें पानी भरा जाता है इस तरह से यह लग रहे हैं आपको यहां पर जो है वो धूप मतलब हलकी रहती है इसलिए देखिए यह मैंने केल लगाए है फिर यह जरबेरा यहां लगाए है कुछ दो तिन कलांचू लगा दिया है और यह चाइनीज वॉयलिट लगाया है और यह वॉइंसेटिया है और फ्यूशिया भी इस बार मैं लेके आई हूं फ्यूशिया में बड्स आ रही है जब फ्लार खिलेंगे तो फ्यूशिया पर भी एक अच्छा सा वीडियो बनाने का सोच्रियों मैं बनाऊंगे तो यहाँ पर मैंने यह कैबेज लगा दिया कलांचू लगा दिये जिनको बहुत जादा दूप ने कैबेज को तो वैसे दूप चाहिए और लेकिन कैबेज चल जाएगा यहाँ पर तो यह देखिए नाइट व्यू इसका रात के टाइम देखिए इसमें यह देखिए लाइट है और अभी लाइट बंद करके छटकी लगाया है ताकि आपको प्लांट्स ने सिरफ बुद्धा हाइलाइट हो रहे हैं बुद्धा जी और इसमें LED लाइट्स लगी हुई है तो जो पानी गिरता है उसकी आवाज के साथ बुद्ध जी के फेस पे लाइट आती है हाथ पे जो पीछे बना हुआ है अब देखिए लाइट जलाके यह ऐसा लगता है जितना आपको यह देखने में लग रहा है यह उससे ज्यादा खूब सूरत लगता है अगर इसको एक्ट्वल में हम देखते हैं तो यह देखिए तो अभी मैं सोच रहूँ यह जो मेरे पानी की टेंकी देखती है इसके उपर छिपकली बेल चला चड़ा दूंगी ताकि यह बेल टेंकी नहीं देखिए आपको ग्रीन ग्रीन नहीं सब कुछ दिखेगा और भी सुन्दर लगेगा यह देखिए इसका राइन नाइट व्य ओके फ्रेंड्स बाई